खाना तो पहले ही बुधवार को चाह रहा था, लेकिन क्या काम चलेगा ना, सीख रहा था। बढ़िया है, कोई बात नहीं। दवाई खाना तो जरूरी थोड़ी है। क्या? दवाई खाना तो जरूरी नहीं है। अगर शरीर कह रहा है कि नहीं खाना है तो ये सबसे अच्छी सूचना है। जरूरत होगी तो आदमी भागता ही दवाई लेने, तो फिर नहीं समझे। हाँ, अच्छी सूचना यही है कि दवाई के लिए बॉडी ज़बरदस्ती नहीं कर रहा। बॉडी जब जरूरत होगी तो ज़बरदस्ती करेगा, तो फिर आपको भागना चाहिए। कॉल आएगी, क्या नहीं। अब हो सकता है मजबूरी हो कि नहीं आप बस रहे थे यार। हाँ, तो मैं ये कह रहा हूँ कि अपनी वो दवाई सही रही, रेगुलर वाली, क्यों ना। हाँ, हाँ। अच्छा, परसेंटेज वाइज बता सकते हो क्या, कहाँ पहुँचे थे अपन उन 7 दिनों की कहानी? उसमें था 65% के समथिंग आ रहा था। 60-65% आ रहा। तो अब एक काम करो, आप अभी दवा की पावर मत बढ़ाओ। 60-65% अच्छा प्रभाव है। गैप को कवर कर लेते हैं जो हुआ है, जो मतलब अभी। मैं तो इस सिर की बोल रहा हूँ। वो तो कर दूंगा मैं जुकाम की बात, मैं खांसी की बात कर रहा हूँ। अच्छा। और ये ऐसे थोड़ा सा डल फेस कैसे हो रहा है आपका? अच्छा, काला? हाँ। गांव में तो ऐसे होता है। अच्छा, क्यों? अच्छा, काम काज की वजह से। काम काज, फिर धूप भी अच्छी लगती है, हाँ, साथी लोगों के साथ घूमना। बैठना, हाँ, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे रहेंगे तो यहाँ पे तो बंद कमरे में रहेंगे। हम्म।